नमस्कार दोस्तों। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं इस शानदार कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग और फुल टेस्टिंग। सबसे पहले बॉक्स खोलते ही मिलता है इसका यूज़र मैनुअल और फिर सामने आता है ये खूबसूरत वाइट एंड ब्लैक कलर कॉम्बिनेशन में माउंटेड मैकेनिकल कीबोर्ड। अब बात करते हैं इसके सबसे मज़ेदार टेस्ट की, वाटरप्रूफ टेस्ट। पानी डालने से पहले हमने इस कीबोर्ड को ऑन करके अच्छे से चेक किया। सब कुछ परफेक्ट वर्क कर रहा था। फिर हमने इसके ऊपर पानी डाला और पानी के बाद भी जब हमने इसे चेक किया तो कमाल हो गया। कीबोर्ड पूरी तरह से सही काम कर रहा है, न कोई लेटेंसी न कोई बटन फेल, एकदम फुल पावर में। अब बारी है मजबूती के टेस्ट की। हमने किया इसका 1 2 3 ड्रॉप टेस्ट और फिर से चेक किया और फिर वही रिजल्ट, परफेक्ट वर्किंग कंडीशन। मतलब चाहे पानी हो या प्रेशर, ये कीबोर्ड किसी भी सिचुएशन में साथ नहीं छोड़ता। चलिए अब जानते हैं इस Elite Sync लिमिटलेस कीबोर्ड की कुछ शानदार खूबियाँ। नंबर 1, वाईफाई सपोर्ट। नंबर 2, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी। नंबर 3, सी टाइप चार्जिंग। नंबर 4, इनबिल्ट रिचार्जेबल बैटरी। नंबर 5, लॉन्ग डिस्टेंस यूसेज। नंबर 6, एंड्रॉयड, विंडोज और मैक तीनों के साथ कंपैटिबल। तो दोस्तों, अगर आप ढूंढ रहे हैं एक स्टाइलिश, टफ और ऑलराउंडर कीबोर्ड, तो ये Elite Sync लिमिटलेस कीबोर्ड हो सकता है आपके लिए बेस्ट चॉइस। Xibian का ये कीबोर्ड और माउस कॉम्बो अब एक शानदार ऑफर में उपलब्ध है। तो देर मत कीजिए, आज ही संपर्क करें IT वर्ल्ड इन्फोकॉम में। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है 9792946022। Xibian का भरोसा अब एक दमदार ऑफर के साथ।